तो मेरा काम टोटल कंप्लीट हो गई, चेसिस में फिट किया है। तो अभी चलिए स्टार्ट दे देते हैं। ये बंद कर। अभी देखिए मोबिल गिर रहा है, तो ये मोबिल कहाँ से आ रहा है ये देखना होगा। तो बॉस इसी इंजन का और भी 4 पार्ट है, तो आप नहीं देखा है तो ये वीडियो की अंत में मैं लिंक दे रहा हूँ, आप देख लीजिए। ये टॉप में जाएगा, बस चला गया। अभी ये पिस्टन को पुश करेंगे। ये देखिए ये रिंग क्लम है, ये रिंग उठाने का काम करता है। तो इसका काम क्या है देखिए, वो जो रिंग का जो कट है ना, वो कट सब एक जगह लेके आते हैं। ऐसे वो दबाता है और कट एक जगह हो जाते हैं। बस एक जगह वो दब लिया, तो अभी थोड़ा ठोकेंगे पिस्टन के ऊपर और ये चला जाएगा, बस और नहीं जाएगा। तो बस अभी ठोकते हैं। चलिए उस साइड में क्रैंक पोजीशन ले लिया है, अभी ठोकेंगे और ये चला जाएगा। देखिए बस चला गया। इसको थोड़ा डाउन कर लेते हैं, बस अभी कनेक्टिंग का वो पीछे का जो पार्ट है उसको फिटिंग करना है। अभी क्रैंक के ऊपर फिटिंग कर देते हैं हम। ये कनेक्टिंग को टाइट दे देते हैं। तो अभी देखना होगा ये कितना टॉप में आ रहा है पिस्टन, हाई हो रहा है या डाउन में रहेगा, ये देखना होगा। देखिए ये सही है। और नहीं टच होगा, हेड के साथ टच नहीं होगा। तो एकदम जितना ज़रूरी है उतना चले आए। बस अभी हेड फिटिंग कर देते हैं। चलिए अभी एक चीज़ दिखाते हूँ। देखिए ये जो गैस्केट है इस बाल्टी में रखा है पानी के अंदर। ये 10 या 15 मिनट रखना होता है, क्योंकि ये देखिए अभी ये नरम हो गई, एकदम नरम हो गई। क्योंकि जब मैं ये फिटिंग करेंगे तो ये हेड सही तरह टाइट होता है, ऐसे भिगोने से और काटने का चांस एकदम नहीं रहता है। ये एक बढ़िया एक टिप है। तो ऐसे फिटिंग करेंगे तो ये हेड गैस्केट काटने का चांस नहीं रहेगा। बस हो गया, जितना टाइट ज़रूरी है उतना मैं दे दिया। ये गैस्केट और नहीं ये काटेगा, तो बहुत अच्छी तरह ये टाइट हो गई। अभी चलिए इस पुश रॉड को फिटिंग कर देते हैं। इसका काम है, ये जो टैफिड है वो टैफिड को प्ले कराता है। तो कैम के ऊपर जो टैफिड रहता है वो टैफिड के ऊपर ये पुश रॉड चढ़ता है। तो जो टैफिड के ऊपर जब ये चढ़ता है, ये देखिए घुस गया टैफिड
इसके ऊपर। सही पोजीशन में गया कि नहीं अभी ये घुमा के देखना होगा। अच्छा चलिए पहले टैपिड को फिटिंग कर लेते हैं। ये जो टैपिड है ये टैपिड को पहले फिटिंग कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं वो सही पोजीशन में गया कि नहीं। या पकड़ ऐसे, ठीक है गया, बस पकड़ के रख, रखो, छोड़ छोड़ छोड़। अभी पता चलेगा ये सही पोजीशन में गया कि नहीं। बस थोड़ा टाइट देना होगा, इसके बाद हम लोग एडजस्ट करेंगे। बस टाइट हो गई, तो अभी देखना होगा सही पोजीशन में गया कि नहीं। ये देखिए, ओ रुको, ये देखिए ये प्ले हो रहा है, ये देखिए ये प्ले हो रहा है, तो सही पोजीशन में गया। तो अभी एडजस्ट करेंगे। ये काम सबसे गुरुत्वपूर्ण काम है एक इंजन के। तो देखिए यहाँ जो प्ले हो रहा है, ये अप डाउन कर रहा है ना, इस जगह में पिस्टन टॉप में रहता है, टॉप में रहता है। तो यहाँ फॉलो कीजिए, यहाँ इस चाका के ऊपर थोड़ा दिखाते हूँ, रखिए, ये देखिए यहाँ STD लिखा हुआ है, यहाँ देखिए 10 है, और इसके बाद यहाँ 20 ऐसे लिखा होता है। तो STD कहाँ है वहाँ देखना होगा। तो देखिए STD तो यहाँ लिखा है टॉप में, ये देखिए यहाँ देखना होगा, ये देखिए। तो ये जो नट दिखाई दे रहा है ना, इस जगह में थोड़ा साइड में यहाँ STD लिखा है। तो ये फ्लाई व्हील को हम लोग और एक पग पीछे से घुमा लेंगे, ये देखिए ये घुमाएंगे और यहाँ चले आएगा, ये देखिए यहाँ चला आया, बस यहाँ चला आया। तो यहाँ क्लियरेंस एडजस्ट करना होगा। देखिए यहाँ हेड की काम किया है अभी, इसलिए हेल्प पीछे में चला गया। और पहले देखिए ये वेल्व हाई था, मतलब सॉकेट बैठ गया था, इसलिए वेल्व हाई हो गई थी। तो अभी यहाँ एडजस्ट करना होगा। अभी रुक देता हूँ, यहाँ ये इसको भी खोलेंगे और थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं। यहाँ थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं। देखिए ये वेल्व के बराबर अभी रख देंगे, और अभी रख दिया है। तो यहाँ एक काम है, देखिए यहाँ तो बराबर कर दिया है। अभी ये फ्लाई व्हील को थोड़ा पीछे की तरफ दे देंगे, पीछे की तरफ देंगे। तो ये देखिए ये अभी ये देखिए ये दबा रहा है, ये दबा रहा है। तो इस जगह में हम लोगों का एडजस्ट करना है। ये देखिए ये पहले बार ये दब रहा है ना, इस जगह में हम लोग यहाँ ये जो एयर क्लीनर को जो हेल्प है इसको हम लोग एडजस्ट कर लेते हैं, इसको हम लोग एडजस्ट कर लेते हैं। चलिए, तो सबसे पहले ये एयर क्लीनर को का जो हेल्प है इसको एडजस्ट करना होगा। तो यहाँ हम लोग टाइट दे देंगे। देखिए कितना प्ले हो रहा है, एकदम ऐसे सही है। ये घूम गया तो फिर से सही करना होगा, नहीं घूम रहा है तो यहाँ सही है। बस ये देखिए ये कितना प्ले हो रहा है, एकदम थोड़ा हल्का। तो यहाँ सही है।
ये सही है एकदम। और इसके बाद हम लोग ये साइलेंसर का जो वेल्व है इसको हम लोग एडजस्ट करेंगे। इसको एडजस्ट करते हैं। देखिए अभी देखिए ये जो फ्लाईव्हील ये जो दबाया था तभी ये इसको एडजस्ट किया है, इसको एडजस्ट किया है। अभी ये दबाएगा तभी ये इसको एडजस्ट करेंगे। ये देखिए ये दबा रहे हैं तो इस पोजीशन में हम लोग एडजस्ट करेंगे। बस यहाँ एडजस्ट कर लेंगे हम लोग। देखिए कितना प्ले हो रहा है, इतना प्ले नहीं होना चाहिए, तो इससे भी थोड़ा प्ले कम कर देंगे। तो चलिए हम लोग यहाँ एडजस्ट कर देते हैं, थोड़ा हल्का कम कर देते हैं प्ले। ये देखिए बहुत अच्छा साउंड आएगा और बहुत अच्छा लोड लेगा। और इंजन का जो ओवरहीट का जो प्रॉब्लम था ना, वो प्रॉब्लम इसी के लिए आ रहा था। तो अभी जैसे ये एडजस्ट किया है तो ओवरहीट नहीं होगा, लोड भी ज़्यादा लेगा और साउंड भी एकदम क्लियर हो जाएगा। तो चलिए मेरा ये क्लियरेंस एडजस्ट हो गई। अभी इस कवर को हम लोग फिटिंग कर देते हैं। तो ये जो वर्सल है इसको पहले देना होगा। यहाँ डॉयल पिन है, डॉयल पिन का छेद में फिटिंग कर देंगे। तो यहाँ देखिए एक चीज़, ये जो लीवर देख रहे हैं ना, ये जो लीवर देख रहे हैं, ये लीवर इस साइड में यहाँ दबाता है, तभी ये वेल्व को दबाता है और कंप्रेसर छोड़ता है। तो क्या होता है देखिए, ये 90 इंजन में ये एक बहुत अच्छा प्रॉब्लम है, हर इंजन में दिखाई देता है। तो कौन सा प्रॉब्लम है देखिए, ये जब आप मान लीजिए स्टार्ट किया है, स्टार्ट करने की बाद बहुत अच्छा चल रहा था, तो इसके बाद आप बंद कर दिया। बंद करने की बाद जब स्टार्ट दोगे तभी ये डिकम्प्रेसर को दबाओगे, दबाने की बाद जब स्टार्ट देने की कोशिश करोगे तभी और स्टार्ट नहीं होगा। तो ऐसे प्रॉब्लम जब आता है तभी ये डिकम्प्रेसर का प्रॉब्लम होता है। कैसे प्रॉब्लम देखिए, क्या होता है, यहाँ थोड़ा ज़्यादा दबा देता है और यहाँ जो पुश रॉड जो ये एडजस्टिंग स्क्रू के अंदर बैठता है ना, तो वो पुश रॉड क्या होता है, वो नीचे गिर जाता है। गिरने की कारण में वो इंजन और नहीं स्टार्ट होता है। किसी इंजन में ऐसे प्रॉब्लम बहुत आते हैं। तो क्या करना होता है, यहाँ जो वर्सल है वो वर्सल थोड़ा बढ़ा दोगे तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो ऐसे सिचुएशन में देखना होता है ये कितना दबा रहा है और कितना छोड़ रहा है, ये चीज़ बहुत अच्छी तरह देखना होता है। तो चलिए हम लोग फिटिंग कर देते हैं। ऐसे प्रॉब्लम बहुत अच्छी तरह देखना होगा, क्योंकि अभी जो हेड हम लोग हेड का काम किया है, ये वेल्व हम लोग फिटिंग किया है, तो ये प्रॉब्लम आने का चांस एकदम 100% है। तो ये प्रॉब्लम ना आने पाए ऐसे काम करेंगे हम लोग। तो चलिए पहले देख लेते हैं। बस अभी देखना होगा यहाँ कितना घुमाने के बाद ये वेल्व में टच हो रहा है। देखिए इतना घुमाने की बाद वो टच हो रहा है, तो मतलब सही है। तो इससे भी कम थोड़ा हल्का ऐसे घुमाओगे तभी टच होगा, तो ये प्रॉब्लम 100% आता है। तो तभी यहाँ डबल वर्सल देना होता है। तो चलिए यहाँ तो सही देख रहे हैं हम, तो अभी इसको फिटिंग कर देते हैं। बस अभी कसने की बाद देखना होगा ये कितना घुमाने की बाद वो टाइट हो रहा है। वो
सही है, लगता है कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो हम लोग टाइट दे देते हैं। चलिए बस हो गई। तो हाँ सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। इतना में वो कंप्रेसर भी छोड़ देगा। ये देखिए अभी घूम रहा है, अभी घूम रहा है। जब छोड़ देंगे, ये देखिए हाँ छोड़ दिया तो कंप्रेसर अभी ये पकड़ लेगा। ये देखिए पकड़ लिया, तो सही है। चलिए हम लोग ये कवर तो फिटिंग कर दिया है। अभी ये नीचे का जो पाइप है ना, वो पाइप को हम लोग फिटिंग कर देते हैं। और यहाँ एयर क्लीनर जो है वो भी फिटिंग करना होगा। चलिए फिटिंग कर दो, एयर क्लीनर फिटिंग करो। हाँ करो। चलिए हम लोग ये पाइप को फिटिंग कर देते हैं। यहाँ से मोबिल आता है तो सबसे आगे इससे फिटिंग करना होगा। अभी चलिए इस कवर को हम लोग फिटिंग कर देते हैं। यहाँ रहता है, ये फिटिंग हो गई। इसके बाद हम लोग ये कवर को फिटिंग करेंगे। यहाँ फिटिंग होगा। बस अभी चलिए इस कवर को हम लोग फिटिंग करते हैं। यहाँ देखिए ये कवर फिटिंग हो गई। तो यहाँ फिटिंग होगा। बस मेरा टोटल काम कंप्लीट हो गई। अभी चलिए स्टार्ट दे देते हैं। अभी चेसिस के ऊपर फिटिंग करेंगे, उसके बाद स्टार्ट देते हैं। तो तब तक मेरा साथ में रहिए, पूरा वीडियो देखते रहिए। तो मेरा काम टोटल कंप्लीट हो गई, चेसिस में फिट किया है। तो अभी चलिए स्टार्ट दे देते हैं। तो चलिए स्टार्ट देते हैं। चलो मारो हैंडल। देखिए बहुत अच्छी तरह एक बार में स्टार्ट हो गई। बहुत टेंशन ले रहा है। ये देखिए बहुत अच्छी तरह स्टार्ट हो गई। बंद कर। अभी देखिए मोबिल गिर रहा है। तो ये मोबिल कहाँ से आ रहा है ये देखना होगा। लगता है उस पाइप से निकल रहा है। पाइप में हाथ दे। कौन पाइप? वो जो वो नीचे का पाइप है, हेड के नीचे। हाँ इस साइड में। हाँ देख वहाँ मोबिल। नहीं हाँ वहाँ से देख मोबिल आ रहा है कि नहीं। देख हाथ दिखा इधर। हाँ यहाँ से मोबिल आ रहा है। तो ये नट भी टाइट देना होगा, नहीं तो उसका जो बेंजो वर्सल है उसको चेंज करना होगा। तो चलिए हम लोग वर्सल चेंज करते हैं और उसके बाद भी स्टार्ट देते हैं। तो चलिए हम लोग ये पाइप को खोल लेते हैं। इसके बाद देखेंगे यहाँ से मोबिल क्यों गिर रहा है। जब मैं फिटिंग किया था तभी मुझको शक हुआ
क्योंकि यहाँ का जो बेंजो जो वाशल है वो वाशल सही नहीं था। तो मुझे लगा ये पहले तो ये नहीं गिर रहा था, तो अभी ये नहीं गिरेगा। तो ये जो वाशल है, ये देखिए ये वाशल ख़राब है, इसको भी चेंज करना होगा। ये दोनों साइड में दो रहता है। कपड़ा देख उधर से, अरे ये कपड़ा नहीं है, ये देखिए मैं 2 वाशल लेके आए हैं हम। ये देखिए अंदर रबड़ है और ये देखिए ये लोहा का है साइड में। तो इसको फिटिंग करेंगे तो ये प्रॉब्लम और नहीं रहेगा। तो पहले ये देना होगा बस, और दूसरी वो पाइप के ऊपर रहेगा। तो चलिए हम लोग फिटिंग कर देते हैं। ये बस अभी टाइट दे देंगे तो अभी सही हो जाएगा। मोबिल यहाँ से और नहीं गिरेगा। चलिए टाइट दे देते हैं, बस टाइट हो गई। तो चलो अभी स्टार्ट देते हैं। हाँ रुक जा, रुक जा, ले चलो अभी देखता हूँ। अभी देखते हैं, ये देखिए और नहीं है, एकदम सही हो गई, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी देखता हूँ उधर से क्या प्रॉब्लम है, तो बंद ना हो जाए। अभी पानी गिर रहा है, ऊपर से पानी गिर रहा है, ये देखिए। तो चलिए ये सही हो गई और कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। तो इतना टाइम देने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू। और आप कहाँ से ये वीडियो देख रहे हैं कमेंट में ज़रूर बता दीजिए, तो मुझे जानकारी मिले तो बहुत अच्छा होगा और अच्छा लगेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।